दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि टेक्नो पॉप 4 मोबाइल का लाउड स्पीकर किस तरह तब्दील करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले आपने इसका बैक कवर खोलना है। बैक कवर खोलने के बाद इसके सारे पेज खोल ले, एक भी पेज बाकी नहीं रहना चाहिए। पेज खोलने के बाद इसका जो स्टील वाला कवर है ये हटा दे। और इसका जो नीचे लाउड स्पीकर वाला जो कवर है ये हटा दे, जो सब बोर्ड पे लगा होता है। तो इसी कवर में आपका लाउड स्पीकर लगा होता है। तो इसको हटाने के बाद इसका जो लाउड स्पीकर है इसको बाहर निकाल दे। तो दोस्तों ये इसका लाउड स्पीकर है। अभी इसमें दूसरा नया लाउड स्पीकर लगा ले। तो दोस्तों मैं वही स्पीकर दोबारा लगा रहा हूँ, सिर्फ आपको तरीका बताने के लिए वीडियो बना रहा हूँ। स्पीकर लगाने के बाद इस पर वही कवर दोबारा लगा ले और इस पर ये स्टील वाला कवर रख दे। उसके बाद इस पर पेच लगा ले। तो दोस्तों इस पर आपने वही पेच लगाने हैं जो पेच आपने इससे उतारे थे, दूसरे पेच नहीं लगाओगे, क्योंकि अगर आपने इस पर बड़े पेच लगा दिए तो नीचे स्क्रीन में चले जाएंगे और आपकी स्क्रीन को तोड़ देंगे। पेच लगाने के बाद इस पर ये बैक कवर लगा ले। तो दोस्तों वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।